इधर देखो, ये देखो कौन सा छोटा है कौन सा बड़ा है? ये छोटा है बड़ा है, देखा ये ऊपर नीचे है, मतलब ये नीचे है ऊपर है, देखा हील में देखा इधर यही देखा देखा ये दोनों ऐसे होना चाहिए, ये देखो लूज कर चाहिए फ्री, देखा फिंगर भी देखा ठीक, लूज कर चाहिए रिलैक्स, लूज कर चाहिए मेरा है एकदम फ्री रिलैक्स, बस इधर इस तरफ रिलैक्स कर दीजिए एकदम फ्री, ठीक फिर देखिए एकदम फ्री, दर्द नहीं है ना तो ठीक, अभी देखो अभी देखो सीधा हो गया, देखो हील देखो घुटने ये देखो ठीक हो गया है, पहले ऐसे था ना ठीक है, छोटा बड़ा था, अभी देखो ठीक है भाई, अभी ठीक है, लूज कर दे फिर कि आप एकदम फ्री, दर्द नहीं है ना ठीक, कैसे फ्री लग रही है आपको अभी है, ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं तो टाइट हो गया उसको वजह पाँव का अलाइनमेंट है ना, तो पाँव का अलाइनमेंट कैसे होना चाहिए, दोनों सिर होना चाहिए ना, आपका ऊपर नीचे हो गया, इसलिए आप पैदल चलने के टाइम क्या है ये पाँव में ज़्यादा लोड आ रहा है, प्रेशर आ रहा है, तब दर्द पड़ेगा, अब जो चलेगा दोनों पाँव से बाली से चलेगा ना, एक पाँव टेढ़ा हो गया तो ये जो पाँव का प्रेशर इसमें आ गया आपका, ठीक है, अब ये दोनों सेम है, यूज कर लीजिए, रिलैक्स फ्री हो गया एकदम, इसमें आप बताएं प्रॉब्लम लेके ठीक है, एकदम फ्री लग रहा है ना, रिलैक्स लग रहा है ठीक है, बैठ जाइए आज भाव नहीं चला दीजिए आपका ठीक है, आप एक राउंड चलिए चलिए इधर से इधर तक चलिए, ठीक है बैठ जाइए आप, सीधा हो गया है ठीक, कुछ दर्द वाला नहीं है ना, नहीं कैसे फील लग रहा है अभी आपको, एकदम हाँ एकदम ठीक लग रहा है ना, फ्री लग रहा है ना ठीक है, कुछ दर्द वाला नहीं है ना ठीक बस।